अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन की यखनी, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं। हमने लिया है 3 पाव चिकन और है हमारे पास लहसुन, अदरक और इलायची, और ये हमारे पास है दालचीनी और है हरी मिर्चें, और हमने ली हैं काली मिर्चें 1 टेबल स्पून, और ये हमारे पास 4 लौंग हैं, और ये है हमारे पास धनिया, साबुत धनिया, और ये हमारे पास सौंफ है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे लिए। और हमने ली है प्याज। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमने एक प्रेशर कुकर लिया है, तो इसमें हम डालेंगे अपना चिकन, और बाकी सारे मसाले हम इसमें अपने ऐड कर देंगे। धनिया, काली मिर्चें, लौंग और प्याज, हरी मिर्चें और हल्दी हम बाद में ऐड कर लेते हैं। चलें, अदरक, लहसुन, दालचीनी और इलायची, थोड़ी सी हल्दी भी जाएगी और नमक जाएगा। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। इस तरह से हमने पानी ऐड कर दिया, और 7 से 8 मिनट्स के लिए हम इसे प्रेशर लगाएंगे। देखिए, हमने ऊपर ब्लैक पेपर डाल लिए और बहुत ही मज़ेदार हमारी चिकन की